Okay, students, so let us start today's lecture. On last turn, we were discussing the construction of regular grammar corresponding to a given FA. We have seen the process, and then we have taken certain examples of DFA, NFA, and epsilon NFA. And we have came to the process applicable to DFA and NFA both, but it is not applicable to the epsilon NFA. Okay, so if we want to apply our process, or we want to find the regular grammar corresponding to a given epsilon NFA, then first we have to convert it to the NFA or DFA, and then we can apply the process to find the corresponding regular grammar. So this was all which we have discussed on last lecture. So on today's lecture, we will discuss its reverse. That is, if a regular grammar is given to us, how we can find the FA corresponding to the given regular grammar. So we'll discuss the construction of FA for a given regular grammar. If we carefully look at the process, so let the regular grammar given to us is G. So G will be VN sigma P and S. Okay, so this is VN. Suppose A0 to AN, there are n plus 1 variables. There is an alphabet, there is a system of production given to us, and A0 is suppose the start symbol. So this grammar G is given to us. Now we will construct an FA. We will call this FA as M. So this FA M will recognize the language represented by the grammar G. This is the language generated by the grammar G. Okay. And this M will be defined as Q0, Q1, up to Qn, comma Qf, sigma, so that will be basically the set of states, sigma, delta, Q0, and Qf. So here, if you look at corresponding to each variable in G, we have made one state in M. So corresponding to A0, there is a state Q0. Corresponding to A1, there is another state Q1. So similarly, corresponding to each variable in our grammar, we will form one state, and then we will form one additional state QF, which we will treat as the final state of the FA. So all other states which are corresponding to the variables in grammar will not be the final state. So final state will be the separate one QF. So this QF we are treating as the final state. Okay. And the start variable of the grammar, suppose if it is A0, so the state corresponding to A0, that is the Q0, will be our start state, is it? And sigma is the same as because our grammar is our language by the grammar, or FA will be defined over this alphabet. And this delta we will find with the help of P. So this delta we will find with the help of P, set of productions. Okay, so how will be finding डेल्टा फ्रॉम दी सेट ऑफ प्रोडक्शन? देखिए, अब हर चीज़ हमें नोन होगी. अगर हमें सेट ऑफ वेरेबल्स मालूम है, तो हमें सेट ऑफ स्टेट्स मालूम हो गए. अल्फाबेट हमारा नोन है, स्टार्ट स्टेट हमें मालूम हो गई. जो हमारा स्टार्ट वेरेबल है A0, उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी स्टेट होगी वो हमारी स्टार्ट स्टेट होगी, और QF हमने अलग से इसके अंदर डिफाइन किया, सो दैट विल बी द फाइनल स्टेट. एवरीथिंग इज नोन टू अस एक्सेप्ट दिस डेल्टा. सो वी विल फाइंड दिस डेल्टा बेस्ड ऑन दीज टू रूल्स, नंबर वन, नंबर टू. Rule number one says that each production AI to AAJ induces a transition from QI to QJ with label A. यानी कि अगर मेरे पास कोई production है AI से AAJ, so AI means AI के corresponding state हो गई QI. कहाँ पहुंच रहा हूँ? AJ पर पहुंच रहा हूँ, so इसके corresponding state क्या होगी? QJ. So I will make a transition from QI to QJ. AI to AJ means QI to QJ. I will be making a transition, and the level of this transition will be this terminal symbol A. So on A, so this kind of production will get converted to this kind of transition. So we will process each production, and then we will find the corresponding transition graph for the FA. So this is number one. Then second type of productions which we may have will be of the form AI to A. अब देखिए, चूंकि हमारी regular grammar है, it is regular grammar,
So it may have only two kind of productions, which are of the form A to A, B, and A to A. Meaning thereby a variable to a terminal and variable. So this is the first form. अगर हमारे पास first form का production होगा, just one minute, students. Yes. अगर हमारे पास first kind का productions होगा, productions होंगे A to A B, यानी कि variable to a terminal and variable. तो हमारा इस तरह का एक जो है ट्रांजिशन जनरेट हो जाएगा. और अगर हमारे पास दूसरे टाइप के प्रोडक्शन यानी वेरिएबल टू ए टर्मिनल यानी कि ए आई टू ए इस फॉर्म के, सो इट विल आल्सो इंड्यूस ए ट्रांजिशन ऑफ द फॉर्म क्यू आई. सो ए आई से जाना है तो क्यू आई तो आएगा हमारा, बट पहुंचेंगे कहाँ? यहाँ पे कोई दूसरा वेरिएबल तो है नहीं, तो उसके कोरस्पॉन्डिंग हमारा कोई भी स्टेट नहीं है. सो हम कहाँ पहुंचेंगे? क्यू एफ, जो हमारी फाइनल स्टेट इज इट. Or on which symbol? On this terminal. So QI on A, we will move to QF. So इस तरह की जो production है वो इस type के transitions को induce करेंगे. So केवल ये दो rule है हमारे पास कि अगर हमारा AI to AJ है तो QI से QJ जाएंगे on A. अगर AI to A है तो फिर QI से QF जाएंगे on A. So only these two simple rules we have to follow and we will be able to convert our regular grammar to the corresponding finite automaton. I hope this process is clear to everyone, class. Is it clear? Yes, sir. So now I apply this process to a example. Okay, so suppose this is our example. Construct an FA recognizing the language of the following regular grammar. Grammar is given as G is equal to A0, A1. There are two variables, A0 and A1. There is input alphabet, sigma is AB, so this is our VN sigma, this is our P, set of production is defined by these productions, okay, and A0 is the start symbol, so this is our start variable, okay, and set of production is something like this. So ab main kya karunga, ek ek karke, ab G mere paas hai, to isse main kya nikal sakta hu, I can find M. M will be what? Corresponding to each variable, we will form one state. So A0 के corresponding एक state कह लीजिए Q0, A1 के corresponding दूसरी state Q1. So there is Q0 corresponding to A1 and A0 and Q1 corresponding to A1. So दोनों variables के corresponding मैंने एक एक state बना ली. अब मुझे एक additional state बनानी है जो मेरी final state का work करेगी, that is the QF. Okay. So ये मेरा set of states बन गया जो मेरा FA में होगा. Then there will be the alphabet, input alphabet, so AB, it will be same as of grammar. Then we will be having transition function delta and start state. So these states, which will be the start state, jo ki start symbol ke corresponding state. Mera start symbol yahan kya tha? A0. A0 was my start symbol. So iske corresponding state hai meri Q0. So Q0 will be my start state. एंड फाइनल स्टेट मेरी कौन सी होगी जो मैंने अलग से ऐड की है? QF. ऑलवेज दिस QF विल बी द फाइनल स्टेट जिसको हमने अलग से ऐड किया, इज इट? सो ये मेरा FA बन गया. अब मुझे इसमें क्या मालूम करना है? केवल डेल्टा पता चल जाए, यानी ट्रांजिशन फंक्शन पता चल जाए, बाकी सारी चीज़ें मुझे नोन है. अब ट्रांजिशन फंक्शन डेल्टा किससे पता चलेगा? डेल्टा पता चलेगा इस सेट ऑफ प्रोडक्शन से. तो इसके प्रोडक्शन को एक एक करके हम प्रोसेस करना शुरू करते हैं. सबसे पहले इस पहले प्रोडक्शन को मैं प्रोसेस करता हूँ, A0 टू AA1. So A0 to A1, A0 के corresponding state होंगे मेरी Q0, okay? कहाँ जाऊँगा? Q1, A1 के corresponding state. So A0 से A1 यानी Q0 से Q1 जाना है. Q0 से मुझे Q1 जाना है. On which symbol? On this symbol A. So I will be writing an A, is it? So एक मेरा process हो गया. अब मैं अगले productions को process करता हूँ. अगले मेरे तीन productions और हैं, A1 to BA1, A1 to BA0, A1 to A. ओके, सो सबसे पहला प्रोसेस करते हैं A1 to BA1, यानी कि A1 से A1, यानी कि Q1 से Q1. तो देयर विल बी अ सेल्फ लूप फ्रॉम Q1 टू Q1. ऑन विच सिंबल? ऑन दिस सिंबल B. ऑन दिस सिंबल B, इज इट? सो ये प्रोसेस हो गया हमारा. देन सिमिलरली अब इस वाले पे आते हैं, A1 to A0, यानी कि Q1 से Q0. किस सिंबल पे? बी पे. सो Q1 से Q0, Q1
q1 से q0 on which symbol b, ये प्रोसेस हो गया। देन a1 to a यानी कि q1 से जाएगा मगर कहाँ जाएगा, क्योंकि अब इसमें आगे वेरिएबल नहीं है तो किस पे जाएगा, फाइनल स्टेट पे जाएगा। ओके, सो दिस इज से qf, सो विच इज ए फाइनल स्टेट। सो a1 यानी q1 से qf पे जाएगा ऑन a, q1 से qf पे जाएगा ऑन a। ओके, सो दिस इज, अब हमने सारे के सारे जो है जितने भी प्रोडक्शन थे मेरे पास उस सारे प्रोसेस के लिए, सो दिस इज द fa कॉरस्पॉन्डिंग टू दिस पर्टिकुलर ग्रामर। ओके, कॉरस्पॉन्डिंग दिस पर्टिकुलर ग्रामर, नाउ इट विल रिप्रेजेंट द सेम लैंग्वेज एज रिप्रेजेंटेड बाय द ग्रामर। अब अगर आप इसको ध्यान से देखें, सो दिस इज नॉट ए DFA, इट इज एन NFA, बेसिकली इट इज एन NFA। ओके, और इसमें स्टार्ट स्टेट कौन सी होगी, देखिए Q0 हमारी स्टार्ट स्टेट है, सो आई कैन मार्क हियर Q0 एज स्टार्ट स्टेट, QF हमारी फाइनल स्टेट है, वो हमने मार्क करी रखी है, और बाकी सारे प्रोडक्शन ट्रांजिशन हमारे यहाँ आ गए। सो ये मेरा NFA बन गया, क्योंकि Q0 ऑन A गोज टू हेयर, बट इसका आप देखिए Q0 का B पे कोई ट्रांजिशन नहीं है, मिसिंग है। Q1 का B पे दो ट्रांजिशन है, एक तो A Q1 पे itself और दूसरा Q0 पे, और A पर गया है QF, और QF का ना A पर ना B पर कोई ट्रांजिशन नहीं, सो क्लियरली इट इज एन NFA। सो द रिजल्ट विच वी हैव ऑब्टेन्ड फ्रॉम अवर प्रोसेस इज एन NFA। If you want a DFA corresponding to it, then you convert this NFA to the DFA. So convert to DFA. So when you will convert to this NFA to DFA, you will find the DFA corresponding to the given grammar. Okay, NFA to DFA कैसे convert करते हैं? This we already know. It is through the subset construction. Through subset construction. This process we have already discussed. Is it clear, class? Class, it is clear? Yes, sir. Okay. Now I will take one more example. So now this will be a familiar example. So now this grammar is G, S, A. So there are two variables, S and A. The two symbols, A and B. Set of protein P is given by these productions, okay, and S is my start symbol, is it? So ab agar main iske corresponding M banata hun, okay, so M is set of states, S ke corresponding state mein suppose QS keh deta hun, is it? Kyunki jab maine A0 A1 agar variable liye the to corresponding state Q0 Q1 le li thi, just we should be able to make a correspondence between the variable and the state. Okay, so S variable hai, so QS I had given the name to the state. Okay, A variable hai, so QA I had given the name to this state. So ye dono do state honge meri variables ke corresponding. Do variable the, to do state aayi. Ab ek state mujhe yahan aur add karni hai, that is the final state. So isko main keh deta hu QF. Okay, so ye aapka set of state ho gaya. Input alphabet will be A, B. Transition function will be delta, which will be find with the help of the productions in P. Okay, so delta and start state कौन सी होगी? देखिए start symbol क्या है? S. S is the start symbol. So S के corresponding जो भी variable होगा, that is QS, will be my start state. So my start state is QS. So Q sigma delta Q0 and F. इस final state कौन सी होगी? तो हमने अलग से डाली ही है QF. So QF will be the final state. So this will be my M. अब इस एम में केवल क्या रह गया कि मैं डेल्टा फाइंड आउट कर लूँ. ओके, डेल्टा कैसे फाइंड आउट करेंगे? ट्रांजिशन ग्राफ के फॉर्म में. कैसे कैसे करके? सारे प्रोडक्शंस को प्रोसेस करते. सो एस से ए ए यानी क्यू एस से क्यू ए ऑन ए. देखिए क्यू एस से क्यू ए ऑन सिंबल ए, ये पहला वाला प्रोडक्शन मैंने प्रोसेस किया एस से ए ए. So QS से QA on A. इसी तरह से on B also the same one. So S से A यानी कि QS से QA on B. So QS से QA ही जाना है B पर भी. So मैंने B भी लिख लिया यहाँ, कॉमा लगा के B लिख लिया. Is it clear? Then S से A, S से A. अब S से A यानी कि कोई वेरिएबल तो है नहीं, यानी QS में कहाँ जाऊँगा? QF पे जाऊँगा. So suppose I have reached to the QF. और QF क्या है मेरी? Final state.
अच्छा मेरी स्टार्ट स्टेट कौन सी, मैंने ऑलरेडी आइडेंटिफाई कर लिया क्यू एस इज माई स्टार्ट स्टेट, सो आई कैन मार्क दिस एज द स्टार्ट स्टेट. सो क्यू एस से एस टू ए, मैं इस वाले को प्रोसेस कर रहा हूँ. सो क्यू एस से क्यू एफ पे जाऊँगा ऑन ए, क्यू एस से क्यू एफ पे गया ऑन ए. सिमिलरली जब एस टू बी को प्रोसेस करूँगा तो अगेन क्यू एस से कहाँ जाऊँगा, क्यू एफ पे जाऊँगा ऑन बी, सो ऑन बी एज वेल. Similarly on epsilon also, okay. So on epsilon also I will move from QS to QF. Is it? So ये सारे के सारे मैंने process कर लिए. देखिए जहाँ भी variable second variable नहीं है, जहाँ भी right hand side पे variable नहीं है, वहाँ मैं कहाँ जाऊँगा, QF पे जाऊँगा. और किस पे जाऊँगा, जो कुछ भी यहाँ लिखा है, अगर symbol लिखा है तो symbol और epsilon लिखा है तो epsilon. Is it? अब मैं इसको process करता हूँ A वाले productions को, A to AA, यानी कि QA से QA self loop. QA से QA सेल्फ लूप किस पर, A पर. अब इस वाले को प्रोसेस किया A से BA, यानी कि A से अगेन QA से QA सेल्फ लूप किस पर, B पर. इज इट? अब जब मैं A से स्मॉल A इस वाले को प्रोसेस करूंगा, सो अब चूंकि यहां देखिए दूसरा वेरिएबल नहीं है तो मैं कहां जाऊंगा, फाइनल स्टेट पे. ओके, सो QA से QF पर, सो QA से QF पर, QA से QF पर, किस सिंबल पर, A पर. सिमिलरली जब A टू B को फॉलो करूंगा तो क्यू ए से क्यू एफ पर जाऊंगा ऑन सिंबल B. सो इस तरह से मैंने अपना ये पूरा एफ ए कंप्लीट कर लिया. नाउ यू कैन सी दैट हेयर इन रिजल्ट आई हैव ऑब्टेन्ड दी एप्सिलॉन NFA. पिछले वाले केस में क्या मिला था मेरे को, NFA मिला था. इस वाले केस में मेरे को क्या मिला है, एप्सिलॉन NFA मिला है. मीन्स इस प्रोसेस से जो रिजल्ट है आपको या तो NFA मिलेगा या एप्सिलॉन NFA मिलेगा. अगर NFA मिलता है तो उसको आप DFA में कन्वर्ट कर लेंगे, अगर एप्सिलॉन NFA मिलता है तो एप्सिलॉन NFA को भी आप किस में कन्वर्ट कर लेंगे, DFA में. वी हैव द प्रोसेस बाय व्हिच वी कैन कन्वर्ट फॉर एप्सिलॉन NFA. टू सी दैट कि जो हमारा फाइनल DFA आ रहा है वो इस लैंग्वेज के कॉरस्पॉन्डिंग है कि नहीं. ओके, तो इसको चेक कर लेते हैं. एप्सिलॉन NFA, ओके, एप्सिलॉन NFA है ये. तो अगर मैं इसकी जल्दी से टेबल बनाऊं, इसकी टेबल कुछ ऐसी बनेगी, स्टेट ओब्लिक सिग्मा, स्टेट है मेरी यहाँ क्यू एस क्यू ए एंड क्यू एफ, ये मेरी है फाइनल स्टेट, ये मेरी है स्टार्ट स्टेट. ए पर कहाँ जाऊँगा, बी पर कहाँ जाऊँगा एंड एप्सिलॉन पर कहाँ जाऊँगा, दिस दीज थिंग्स थ्री थिंग्स आई हैव टू सी. So QS on A is moving to QA as well as on A it is moving to QF. So it is QA, QF. On B it is moving to QA and on B also it is moving to QF. So it is also QA, QF. Then on epsilon QS, epsilon pe keval kahan ja raha hai, QF pe ja raha hai. It is going to QF. Similarly QA on A. So QA on A या तो QA पे है या फिर किस पर है, QF पर. देखिए on A ये यहाँ भी आ रहा है और on A ये QF पे भी आ रहा है. So this is also QA, QF. On B also it is. You can check QA, QF. And epsilon पे इसका कोई प्रोडक्शन नहीं, तो it is phi. और क्यू एफ का अगर आप देखें, क्यू एफ का कहीं पे कोई प्रोडक्शन नहीं है, सो इट इज फाइव. अगर इसको मैं डी एफ ए में कन्वर्ट करूं, सो आई विल बी राइटिंग ए टेबल फॉर डी एफ ए, स्टेट ओब्लिक सिग्मा, ऑन ए वेयर आई मूव्स, ऑन बी वेयर आई मूव्स. ओके, अब इसको प्रोसेस करने के लिए मुझे, चूंकि एप्सिलॉन है तो मुझे सबसे पहले एप्सिलॉन क्लोजर चाहिएगा, तो इसके आगे मैं एप्सिलॉन क्लोजर और लिख लेता हूँ इसके. इसको मैं कह देता हूँ ई क्लोज, ई क्लोज. ओके, ई क्लोज क्या है, क्यू एस का ई क्लोज क्या है, क्यू एस से क्यू एस तो रहेगा ही और एप्सिलॉन से आप कहाँ पहुँच सकते हैं, क्यू एफ. सो इट इज क्यू एस कॉमा क्यू एफ, ये इसका एप्सिलॉन क्लोजर हो गया. क्यू ए का एप्सिलॉन क्लोजर क्या होगा, चूंकि इससे कोई भी एप्सिलॉन ट्रांजिशन बाहर नहीं जा रहा, तो ओनली क्यू ए विल बी द एप्सिलॉन क्लोजर ऑफ. इसलिए क्यू एफ का एप्सिलॉन क्लोजर क्या होगा, क्योंकि इससे कोई भी एप्सिलॉन ट्रांजिशन बाहर नहीं जा रहा, सो इट विल बी ओनली क्यू एफ. इज इट? अब मैं स्टेट स्टार्ट करता हूँ.
सबसे पहले मुझे स्टार्ट स्टेट फाइंड आउट करनी है। स्टार्ट स्टेट क्या है मेरी? QS। लेकिन चूंकि एप्सिलॉन NFA है मेरा, सो QS नहीं लूंगा मैं। अगर नॉर्मल NFA होता तो QS ही ले लेता, बट एप्सिलॉन NFA तो QS का एप्सिलॉन क्लोजर। QS का एप्सिलॉन क्लोजर क्या है? QS QF। सो QS कॉमा QF, ये दिस। सो दिस इज माय स्टार्ट स्टेट QS QF। अब QS QF ऑन A, यानी कि QS ऑन A एंड QF ऑन A, दोनों को जो है आप यूनियन कर लीजिए, QA QF यूनियन फाइव। सो इट विल बी बेसिकली QA QF। सिमिलरली QS QF ऑन B, सो QS ऑन B दैट इज दिस वन एंड QF ऑन B दैट इज दिस वन, इन दोनों का यूनियन अगेन इट इज QA QF। सो इट इज QA QF। कोई नई स्टेट जनरेट हुई? यस, वन की, दैट इज QA QF। सो विल राइट QA कॉमा QF। सो दिस इज अ न्यू स्टेट जनरेटेड। QA QF ऑन A इज QA ऑन A एंड QF ऑन A, अगेन इसका यूनियन करेंगे तो ये वापस QA QF ही आ जाएगा, QA QF। इसी तरह से QA QF ऑन B, सो QA ऑन B दिस वन एंड QF ऑन B दैट इज दिस वन। ओके, सो इट इज अगेन QA QF। कोई नई स्टेट जनरेट हुई? नहीं, कोई नई स्टेट जनरेट नहीं हुई। सो हमारा प्रोसेस यहीं पे क्लोज हो गया। इसमें स्टार्ट स्टेट हमें मालूम है, फाइनल स्टेट कौन सी है? जहां भी मेरा QF आ गया वही मेरी फाइनल स्टेट है। सो QF मेरा इसके अंदर भी है, सो दिस इज ऑल्सो दी फाइनल स्टेट। QF मेरा इसके अंदर भी है, सो दिस इज ऑल्सो दी फाइनल स्टेट। मीन्स बोथ दी स्टेट्स आर फाइनल स्टेट्स। ओके, सो अगर मैं इसका DFA बनाता हूँ तो इसका DFA क्या बनेगा? इसका DFA जो बनेगा वो दैट विल बी समथिंग QS कॉमा QF। This is your start as well as final state. It is final state as well as the start state. Okay, dusri state mere paas kya hai? QA comma QF. This is also the final state. Ab transition kya hai? QS QF on A. Kahan pe ja raha? QA QF par. Is it? So on A it will move here. And on B also it is going to the same state. So on B also it is moved here. And QA QF both on A and B to itself. So both on A and B to itself. So basically if you look at this particular DFA, this will accept all the words over A and B. Is it or not? It will accept all the words over A and B. Now aap dekhiye is grammar se kaun se words generate honge? आप एस से शुरू करिए। देखिए एप्सिलॉन यू कैन जनरेट, सो एप्सिलॉन विल बी इनसाइड दिस लैंग्वेज। ओके, ए एंड बी विल बी इनसाइड द लैंग्वेज, क्योंकि ये एस से डायरेक्ट ड्राइव हो सकते हैं। सो ए विल बी द लैंग्वेज, बी विल बी इन द लैंग्वेज। चेक, अगर आप इन तीनों को नहीं यूज करके इन दोनों में से किसी को यूज करते, सपोज आप ए ए को यूज करते हैं, तो एस से ए ए, सो आपका ए आ गया और साथ में कैपिटल ए आ गया। अब इस कैपिटल ए को रिमूव करने के लिए आप इनमें से किसी प्रोडक्शन को यूज करेंगे। सपोज मैंने इस ए को यूज किया, मेरा क्या बन गया? ए ए। अगर मैं इस ए की जगह बी यूज करता तो मेरा वर्ड क्या बन जाता? ए बी बन जाता। सो ए एंड ए बी कैन बी जनरेटेड लाइक दिस। सिमिलरली अगर एस से मैं ए ए के बजाय बी ए लेता, ओके, सो मेरा वर्ड किससे स्टार्ट होता? बी से। अब वापस वेरिएबल क्या आ गया? ए आ गया। अब ए आ गया तो देखिए अब मैं इन्हीं में से कुछ यूज करूंगा। सो अगर मैं इस स्मॉल ए को यूज करता हूँ तो बी ए, और इस स्मॉल बी को यूज करता हूँ तो बी बी। दीज वर्ड्स विल बी जनरेटेड। So, ये सारे वर्ड जनरेट हो गए। अब सपोज अगर मुझे जो है, अब देखिए जीरो लेंथ के सारे वर्ड जनरेट किए, वन लेंथ के सारे वर्ड जनरेट किए एंड टू लेंथ के सारे वर्ड जनरेट कर लिए। अब आप देखिए अगर मैं हायर लेंथ के वर्ड अगर जनरेट होंगे तो मैं या तो ए से स्टार्ट होगा वर्ड या बी से। अगर ए से स्टार्ट होगा, सपोज मैं ए ए को यूज कर रहा हूँ, ओके, सो ए से स्टार्ट होगा, इज इट। अब मैं इस ए ए पे आ गया। अब ये ऑप्शंस तो मैं चूज कर चुका था, ए बी और ए बी भी मैं जनरेट कर चुका था। अब मैं इसको एक बार फिर से यूज करता हूँ ए ए को, ओके, सो दूसरा ये मेरा जनरेट होगा, वापस ये ए है। अब इस ए को रिमूव करने के लिए मुझे इन दोनों में से किसी को यूज करना पड़ेगा। अगर ए को यूज करता हूँ तो ट्रिपल ए, और बी को यूज करता हूँ तो ए ए बी विल गेट जनरेटेड। इज इट और नॉट क्लियर? और दूसरा क्या हो सकता था कि मैंने ए की जगह सेकेंड टाइम ए यूज किया। देखिए पहला तो ए था मेरे पास क्योंकि मैं यहाँ से यूज करके आ रहा था, दूसरी बार अब मैंने ए की जगह ए ए यूज किया था। अगर मैं ये यूज ना करता, बी ए यूज करता, तो मेरा सेकेंड लेटर क्या हो जाता? बी। और फिर वापस ये आ जाता, इस ए को मैं किससे रिप्लेस कर सकता हूँ? या तो स्मॉल ए से या स्मॉल बी से। अगर स्मॉल ए से यू करूंगा मेरा वर्ड क्या हो जाएगा? ए बी ए। और अगर स्मॉल बी से करूंगा तो मेरा वर्ड क्या हो जाएगा? ए बी।
सिस्टमेटिकली इसी तरह से मैं सारे ऑप्शंस को अगर एक्सरसाइज करूं यू विल सी दैट ऑल वर्ड्स ओवर ए एंड बी विल बी जनरेटेड थ्रू दिस ग्रामर. सो दिस ग्रामर एलजी इज दिस वन व्हिच इज इक्विवेलेंट टू ए प्लस बी एस्ट्रिक ऑल द वर्ड्स ओवर ए एंड बी एंड यू कैन सी हियर ऑल द वर्ड्स ओवर ए एंड बी विल बी एक्सेप्टेड बाय दिस एफ ए. एप्सिलॉन विल बी एक्सेप्टेड हियर. Then single A and single B will be accepted here, and then further all the words will end here, and because it is a final state, so every word will get accepted. Is it clear? So this is the conversion of a grammar to the corresponding FA. So I have shown you here कि इस process से grammar से जब आप convert करेंगे या तो आपको epsilon NFA मिलेगा या तो आपको epsilon NFA मिलेगा या आपको NFA मिलेगा. जो भी मिलता है उसको आप किस में कन्वर्ट करेंगे? कन्वर्ट टू डीएफए. कन्वर्ट टू डीएफए ये प्रोसेस ऑलरेडी आपको मालूम है. सो यानी कि रेगुलर ग्रामर से आपको क्या मिलेगा? या तो एप्सिलॉन एनएफए या एनएफए, और उसको आप कन्वर्ट करेंगे डीएफए में. तो इस तरह से आप रेगुलर ग्रामर से डीएफए फाइंड आउट कर पाएंगे. अब जो ग्रामर से आपको डीएफए मिलेगा, जैसे ये डीएफए आपको मिला है, आप ये देखें ये डीएफए मिनिमाइज्ड हो जरूरी नहीं, तो फर्दर आप क्या कर सकते हैं, इस डीएफए को मिनिमाइज कर सकते हैं अगर आवश्यकता है. मिनिमाइज डीएफए इज इट. सो ये सारे प्रोसेस पे हो सकते हैं. तो इस तरह से रेगुलर ग्रामर से आप एक मिनिमाइज डीएफए में कन्वर्जन कर सकते हैं. आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन. क्लास इट इज क्लियर? क्लास इज इट क्लियर? यस सर. ओके, so this is all from my side in this particular topic, conversion of or the construction of FA corresponding to a given regular grammar. So now we have seen both the things, how we can convert a given FA to the regular grammar and reverse of it. If the regular grammar is given, how we can convert it to the FA. So this I am closing at this point of time. Iske baad main aapko next topic start kar raha hu, that is the context free grammar. So that I will not be teaching through slides. For that I already have a prepared video of myself. Okay, so I will be playing that video. You carefully see that video, and if you have any questions in that video, that you can ask. Okay.